So hello students, welcome again on this online learning platform, so on YouTube. So our today's topic is cube and cuboid problems. So jivein ki tusi dekhya hona hai ki jede kai vari competitive exam de vich cube ya cuboid diyan jehdiyan aa oh thodiyan ya tedious problem jehdiyan aa aandiyan aa te students jehde aa inna de vich generally jehde aa oh struck ho jande aa and they are quite time consuming कि कई बार जिहड़ा आ काफ़ी टाइम लगाने तों बाद भी स्टूडेंट जिहड़े आ इन्हां नूं सॉल्व प्रॉपरली नहीं कर पाते. सो उहदे नाल रिलेटेड जिहड़े आ असीं अज जिहड़े आ कुछ इन्हां दे क्वेश्चन डिस्कस करांगे ते आई विल गिव यू सम टिप्स एंड ट्रिक्स कि तुसीं किस तरह जिहड़े आ दो जां तीन फार्मूले दे थ्रू विदाउट वेस्टिंग मच टाइम तुसीं जिहड़े आ इदां दे क्वेश्चन ईजली जिहड़े आ सॉल्व कर सकते हैं. सो इस फिगर दे विच तुसीं क्यूब ते क्यूबॉइड दी जिहड़ी आ पिक्चर देख रहे हो. सो क्यूब दे विच की है कि तुहानूं मैं दसना चाहना कि जिहड़े उहदियां तिन्ने जिहड़ियां लेंथस हुंदियां दैट इज लंबाई चढ़ाई ते जिहड़ी उचाई आ सो बराबर हुंदियां आ, जदकि क्यूबॉइड दे विच जिहड़ी आ लेंथ ब्रेड्थ ते जिहड़ी हाइट आ सो दे आर अनइक्वल ते हर एक दी जिहड़ी वैल्यू आ उह अलग अलग हुंदी आ. ठीक आ ना. सो जे कंपैरिजन दी गल करिए अठ जिहड़े आ वर्टसिस जिहड़े आ उह क्यूब दे विच हुंदे आ. सो वर्टसिस तों मतलब की हैगे आ कि कॉर्नरस, कि जिवें अठ कॉर्नर जिहड़े हैगे आ उह क्यूब दे विच हुंदे आ ते अठ ही कॉर्नर जिहड़े आ उह क्यूबॉइड दे विच हुंदे आ. सिमिलरली सिक्स फेसिस क्यूब दे विच वी छे फेस हुंदे आ. ठीक है ना. सो इस पिक्चर दे विच जिवें तुहानूं एक दो ते तीन जिहड़े फेस नज़र आ रहे आ इदां ही उहदी बैक साइड दे उत्ते वी तीन फेस आ. सिमिलरली क्यूब ते क्यूबॉइड दे विच जिहड़े फेस आ उह सेम आ ते 12 ਜਿਹੜੇ ਆ ਐਜਿਸ ਹੁੰਦੇ ਆ. ਐਜਿਸ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਪੁਆਇੰਟਸ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਜਿਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਸੋ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਚਾਰ ਇੱਧਰ ਹੈ, ਚਾਰ ਇੱਧਰ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੋਟਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ 12 ਐਜਿਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਿਊਬ ਅਤੇ ਕੋਬੋਇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਦੇ ਆ. ਸੋ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਿਕਚਰ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਫਿਗਰ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਵੈਦਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਏ ਕਿਊਬ ਜਾਂ ਕਿਊਬੋਇਡ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਦੇਰ ਆਰ ਸਿਕਸ ਫੇਸਿਸ. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਛੇ ਫੇਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿਊਬ ਅਤੇ ਕਿਊਬੋਇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਕਿਊਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਯੂਨਿਟ ਜਿਹੜੇ ਕਿਊਬ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਹੁੰਦੀ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਨ ਕਿਊਬ. ਐਨ ਕੀ ਆ? ਨੰਬਰ ਆਫ ਯੂਨਿਟ ਕਿਊਬਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਉਸ ਕਿਊਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈਗੇ ਆ. ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੁਣ ਇੱਕ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿਊਬ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਲੰਬਾਈ 3 ਆ, ਚੌੜਾਈ 3 ਆ ਅਤੇ ਉਚਾਈ 3 ਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਸੋ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਯੂਨਿਟ ਕਿਊਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣਗੇ? 3 ਦੀ ਪਾਵਰ 3 ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 27 ਜਿਹੜੇ ਆ ਯੂਨਿਟ ਕਿਊਬ ਇਸ ਕਿਊਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈਗੇ ਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਸੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਨੰਬਰ ਆਫ ਯੂਨਿਟ ਕਿਊਬਸ ਕਿਊਬੋਇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ? ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੰਬਾਈ ਆ, ਉਚਾਈ ਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਬ੍ਰੈਡਥ ਆ ਉਹ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਿਆ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੰਬਰ ਆਫ ਯੂਨਿਟ ਕਿਊਬ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਨੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣਗੇ? 6 ਇੰਟੂ 5 ਇੰਟੂ 4. ਸੋ 6 ਪੰਜਾ 30, ਚੌਕਾ 120. ਸੋ ਟੋਟਲ 120 ਜਿਹੜੇ ਯੂਨਿਟ ਕਿਊਬ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧੇ ਸਿੱਧੇ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਰੈਦਰ ਦੈਨ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਊਂਟ ਕਰੀਏ. ਤਾਂ ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਕੁਆਈਟ ਟਾਈਮ ਕੰਜ਼ਿਊਮਿੰਗ. ਹੁਣ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ? ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਫਿਗਰ ਦਿੱਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰਨਾ ਆ ਕਿ ਰੈਦਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਏ ਕਿਊਬ ਜਾਂ ਕਿਊਬੋਇਡ ਆ. ਸੋ ਉਹ ਆਪਾਂ ਪਿਕਚਰ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ ਲਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਕਿਊਬ ਆ ਜਾਂ ਕਿਊਬੋਇਡ ਆ. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨੀ ਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਹੁਣ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਹੈ? ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇੱਕ ਮੈਂ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਐਸਚਨ ਲਿਆ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਵਿਦ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਅੱਗੇ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ. ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ? ਇਹ ਕਿਊਬ ਆਫ ਈਚ ਸਾਈਡ 4 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ. ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਕਿਊਬ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਲੈਂਥ ਬ੍ਰੈਡਥ ਅਤੇ ਹਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ 4 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ. ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ? ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਪਿਕਚਰ ਆਫ ਕਿਊਬ. ਸੋ ਇਟ ਹੈਜ਼ ਪੇਂਟਡ ਬਲੈਕ. ਇੱਕ ਫੇਸ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦਾ ਬਲੈਕ ਨਾਲ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਰੈੱਡ ਨਾਲ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗ੍ਰੀਨ ਨਾਲ. ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਜਿਹੜੇ ਬਲੈਕ ਦੇ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਫੇਸ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਪੇਂਟਡ ਵਿਦ ਬਲੈਕ. ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ ਕਿ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਆ ਫੇਸ ਉਹ ਬਲੈਕ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇਂਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਦੋ ਫੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਰੈੱਡ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇਂਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਅਤੇ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਆ ਗ੍ਰੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇਂਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ. ਹੁਣ ਕੁਐਸਚਨ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆ? ਉਹ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਆ ਹੋ ਮੈਨੀ ਸਮਾਲ ਕਿਊਬਸ ਵਿੱਚ ਆਰ ਹੈਵਿੰਗ 3 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ. ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਊਂਟ ਕਰੋ ਕਿੰਨੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਊਬ ਹੈਗੇ ਆ
जिन्हां दे तीन सरफेस जिहड़े आ पेंट किए हुए आ। हुण इहदे विच मैं तुहानूं इहदे बारे दसना चाहुंदा हां कि बिकॉज ये थ्री डिमेंशनल एक फिगर है, इत्थे सानूं 2D जिहड़ी पिक्चर दिख रही है इहनूं थोड़ा जिहा आपां 3D दे विच अज्यूम करके जे कैलकुलेट करन लग पईए तो उहनूं आपां एग्जैक्ट फिगर नहीं कैलकुलेट कर सकते। फॉर एग्जाम्पल हुण ए वाला जिहड़ा सरफेस आ कॉर्नरस दे उत्ते जे आपां गल करिए, दिस इज़ पेंटड ब्लैक, दिस इज़ पेंटड रैड एंड दिस इज़ पेंटड ग्रीन। सो ये तीन सरफेस जिहड़े आ इहदे पेंट किए हुए आ। हुण जे मैं आह वाले यूनिट क्यूब की गल करा, ये तो दो जिहड़े जिहड़े सरफेस आ उह पेंट किए हुए आ। सो इहदे विच जे आपां इहनां नूं काउंट करके कैलकुलेशनां करन लग पईए तो इहदे विच आपां एग्जैक्ट रिजल्ट दे उत्ते नहीं पहुँच सकते। फॉर एग्जाम्पल हुण उन्होंने इत्थे की पुछया कि वह किन्ने क्यूब हैगे आ जिन्हां दे दो फेस पेंट किए हुए आ, इदां दे किन्ने क्यूब हैगे आ जिन्हां दा एक फेस पेंट किया होया आ, जां इदां दे क्यूब जिहड़े आ इनर किन्ने क्यूब लाई करदे आ जिन्हां दे विच कोई भी पेंट नहीं है, जां जिन्हां विच इज़ हैविंग नो फेस पेंटड, ठीक है ना। सो उहदे विच होर की पुछ सकते आ कि किन्ने इदां दे क्यूब आ जिहड़े रैड पेंट हैगे आ, किन्ने इदां दे आ जां ग्रीन पेंट हैगे आ, जां किन्ने इदां दे क्यूब हैगे आ जिहड़े ब्लैक पेंट जिन्हां ते कीता होया। सो इहदे विच थोड़ा जिहा मैं तुहानूं टिप्स एंड ट्रिक्स दसांगा कि जे उह फार्मूले आपां दो जां तीन रिमैंबर कर लईए तो मैं हर तरह की जिहड़ी इदां दी जिहड़ी क्यूब ते क्यूबॉइड दी जिहड़ी प्रॉब्लम आउंदी आ उहनूं आपां ईजली घट टाइम दे विच सॉल्व कर सकते हैं। सो दीज आर सम ऑफ द टिप्स एंड ट्रिक्स। सो सब तो पहले मैं तुहानूं कहना चाहुंदा कि तुसीं ये जिहड़े फार्मूले आ इन्हां नूं अपने किसी कापी जां पेन दे उत्ते नोट डाउन कर लो। सो दिस इज़ वैरी मच इंपोर्टेंट स्लाइड। सो क्यूब ते क्यूबॉइड दे जिहड़े फार्मूले आ थोड़े जे फर्क हैगे आ, बट जे तुसीं एक दे फार्मूले याद कर ले दूसरे दे तुसीं अपने आप जिहड़े आ उहनूं कैलकुलेट कर सकते हैं। हुण जे सानूं पुछया जांदा आ कि जिहड़ा एक क्यूब आ उहदे आपां तीन तरह के कलर जे किए हुए उहदे विच किन्ने इदां दे फेस होणगे जिहड़े तीन फेस पेंट वाले लभने आपां यूनिट क्यूब दे, सो उहदे विच की रिजल्ट आएगा साडा, दैट इज़ इक्वल टू 8 होएगा, ठीक है ना। सो उहदे विच इदां दे किन्ने क्यूब होणगे जिहड़े टू फेस पेंटड हैगे आ, तो उस केस दे विच जिहड़ा फार्मूला तुसीं याद करना है दैट इज़ इक्वल टू 12n-2। हुण n जिहड़ा आ इत्थे उह की है, n इज़ इक्वल टू बिगर क्यूब लेंथ डिवाइडेड बाय समॉलर क्यूब लेंथ। सो फॉर एग्जाम्पल जे एक क्वेश्चन किया जाता है कि एक 4x4x4 का जिहड़ा क्यूब हैगा आ, जे मैं उहनूं तीन हिस्सों के तोड़ देवां, जे मैं 4x4 के क्यूब नूं तीन हिस्सों के तोड़ देवां तो छोटे यूनिट क्यूब उहदे विचों किन्ने निकलणगे। सो इस केस दे विच जिहड़ा बिगर क्यूब लेंथ उहदी किन्नी हैगी आ, दैट इज़ इक्वल टू 4। समॉलर जे मैं उन्होंने यूनिट क्यूब दे विच तोड़ना है तो हर एक क्यूब की जिहड़ी लेंथ आ वो किन्नी होएगी, दैट इज़ इक्वल टू 1। सो उस केस दे विच साडी एन की वैल्यू जिहड़ी आ वो किन्नी आ जाएगी, वी कैन ईजली कैलकुलेट। सो आपां अपनी जिहड़ी इक्वेशन दिती होएगी उहदे तो आपां कढ लांगे। सो वंस वी फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एन, सो उस केस दे विच आपां दस सकते हाँ जे तो सानूं कढ़न लई कहा गया है कि दो फेस जिहड़े लभो जिन्हां दे उत्ते दो कलर ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ। ਸੋ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਲੱਗੇਗਾ ਦੈਟ ਇਜ਼ 12n-2। ਸੋ ਫਾਈਂਡ ਦੀ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬਸ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਵਨ ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ, ਸੋ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ 6n-2 ਸਕੇਅਰ, ਐਂਡ ਫਾਈਂਡ ਦੀ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬਸ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਨੋ ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ, ਸੋ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ n-2 ਦਾ ਕਿਊਬ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਫਾਰਮੂਲੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ स्टार्ट कर लेना कि जे तो तीन सरफेस पेंट किए हुए आ, सो उस केस के जोड़ा साडा आंसर आएगा 8 आएगा। जे दो सरफेस जोड़े पेंट किए हुए आ उस केस के टोटल नंबर ऑफ एजिज किन्ने होंगे आ, दैट इज़ इक्वल टू 12n-2। जे एक फेस वाला लभना आ फिर आप उपर 12 रिमूव करके 6 कर देंगे, तो जी ब्रैकटड टर्म आनू आप स्केयर कर देंगे n-2 ਦਾ ਸਕੇਅਰ। ਅਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ 0 ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਿਊਬ ਲੱਭਣੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਕਲਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਸੋ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ n-3 ਕਿਊਬ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਵਰ 1 ਹੈ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਵਰ 2 ਹੈ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਵਰ 3 ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸੀਰੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, n-2, n-2 ਸਕੇਅਰ, n-3 ਸਕੇਅਰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਆ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਜਿਹੜੇ ਫੇਸਿਸ ਆ ਉਹ ਘੱਟ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਦੀ ਕ੍ਰਿਕ
ट्रिक एंड टोटल नंबर ऑफ क्यूब जिहड़े आ तुसीं उहदे विच्चों कढ़ने आ कि जे वड्डे क्यूब दे विच्चों उहनूं आपां इन्ने हिस्सिआं च डिवाइड करिए तो छोटे किन्ने क्यूब निकलणगे, सो दैट इज़ इक्वल टू एन दी पावर 3। सो क्यूब दी पिक्चर जे तुसीं क्लीयर कर ली उस केस दे विच क्यूबॉइड दी तुसीं ईजली जिहड़ी आ उहनूं सॉल्व आउट कर सकदे हो। सो जिहड़ा 3 फेसिस वाला हैगा रिजल्ट वो क्यूब ते क्यूबॉइड दे विच सेम रहेगा, उहदे विच 8 रहणगे, बाकी जिहड़े 3 हैगे आ उहनां दे विच जिहड़ी वैल्यू आ वो डिफर करेगी। सो जिहड़े 3 2 फेस वाला, 1 फेस वाला ते 0 फेस वाला, उहदी जिहड़ी वैल्यू आ डिफर करेगी। हुण सानूं पता है कि जिहड़ी लेंथ ब्रेड्थ ते जिहड़ी हाइट आ वह क्यूबॉइड की अलग अलग हुंदी आ, इहदा मतलब की आ कि सानूं N1 N2 ते N3 की जिहड़ी वैल्यू आ वह अलग अलग कैलकुलेट करनी पेगी। सो फॉर एग्जाम्पल जे सानूं लेंथ 4 सेंटीमीटर दिती है, हाइट 5 सेंटीमीटर दिती है ते ब्रेड्थ जिहड़ी आ वह 6 सेंटीमीटर दिती है, सो उस केस दे विच जिहड़ी N1 की वैल्यू आ वह आपां किद्दां कैलकुलेट करांगे, 4/1, N2 की जिहड़ी वैल्यू आ दैट इज़ इक्वल टू 5/1 एंड N3 की जिहड़ी वैल्यू आ दैट इज़ 6/6/1। सो उहदे तो साडे कोल N1 N2 ते N3 की जिहड़ी आ वह अलग अलग वैल्यू आ जाएगी। सो वह जिहड़ी N1 N2 ते N3 की जिहड़ी वैल्यू आ जिहड़ी क्यूब दे विच सारिआं दी सेम आ वह इत्थे आपां अलग अलग पुट करनी है। हुण उहदे विच आपां फार्मूला यूज़ करदे सी 12n-2, सो इहदे विच आपां की आ उहनूं 3 हिस्सिआं दे विच डिवाइड करता, 4n1-2 प्लस 4n2-2 प्लस 4n3-2, ਠੀਕ ਆ। ਐਂਡ ਸਿਮੀਲਰਲੀ ਜੇ ਕੋਈ ਕਿਊਬ ਕਿਊਬੋਇਡ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਕਿਊਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿਊਬ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਰਫੇਸ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ 6n-2 ਦਾ ਕਿਊਬ ਸਕੇਅਰ, ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ 3 ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਵੈਲਿਊ, 2n1-2 ਮਲਟੀਪਲਾਈ n2-2। ਸੋ ਸਿਮੀਲਰਲੀ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ 2 ਕੋਈ ਵੀ ਕਲਰ ਲੈ ਲਓ, ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਫੇਸ ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਰੈੱਡ ਜਾਂ ਗ੍ਰੀਨ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਦਿਸ ਇਜ਼ n2-2 n3-2 ਪਲੱਸ n2 ਜੇ ਤੀਸਰਾ 2 n3-2 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਏ n1-2। ਐਂਡ ਸਿਮੀਲਰਲੀ ਹੋ ਮੈਨੀ ਕਿਊਬਸ ਵਿਚ ਆਰ ਫੋਰਮਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਨੋ ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ, ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਫਾਰਮੂਲਾ n1-2 ਪਲੱਸ n2, ਇੱਥੇ n2 ਆਏਗਾ, ਸੋ n2-2 ਪਲੱਸ n3-2, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ n-2 ਕਿਊਬ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ 3 ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਲਿਆ, ਐਂਡ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬ ਕਿੰਨੇ ਫੋਰਮ ਹੋਣਗੇ, ਦੈਟ ਇਜ਼ n1 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਏ n2 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਏ n3। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀਸ 3 ਔਰ 4 ਫਾਰਮੂਲਾਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਲਓਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਹਾਓ ਮੈਨੀ ਸਮਾਲ ਕਿਊਬਸ ਆਰ ਫੋਰਮਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਐਟ ਲੀਸਟ 1 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ, ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿਊਬ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜਿਹੜਾ ਫੇਸ ਆ ਉਹ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਉਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਨਾ ਆ, ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਫਾਇੰਡ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ 1 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ ਪਲੱਸ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ 2 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ ਪਲੱਸ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ 3 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਐਟਲੀਸਟ 1 ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ 2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਟਲੀਸਟ 1 ਵਾਲਾ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ 3 ਫੇਸ ਹੈਗੇ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਕੰਸਿਡਰ ਐਟਲੀਸਟ 1 ਫੇਸ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਹੈ ਹੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਸਿਮੀਲਰਲੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਐਟਲੀਸਟ 2 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ, ਸੋ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਹਦੇ ਨੰਬਰ ਆਫ ਸਮਾਲ ਕਿਊਬ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ 2 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ ਪਲੱਸ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ 3 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ। ਸੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਟਲੀਸਟ ਪੁੱਛਿਆ ਆ ਜਾਂ ਐਗਜੈਕਟ ਫਿਗਰ ਪੁੱਛੀ ਆ 1, 2 ਜਾਂ 3 ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਸਮ ਆਫ ਦੀ ਟ੍ਰਿਕਸ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਹੁਣ ਆਈ ਐਮ ਮੂਵਿੰਗ ਟੂ ਦੀ ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਆ, ਇੱਕ ਕਿਊਬ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਵਿਚ ਇਜ਼ 4 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ, ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਈਡਸ ਉਹਦੀਆਂ ਬਰਾਬਰ ਹੈਗੀਆਂ, ਦੈਟ ਇਜ਼ 4 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਲੈਂਥ, 4 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਬ੍ਰੈਡਥ, 4 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਉਹਦੀ ਹਾਈਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਐਂਡ ਇਟ ਇਜ਼ ਪੇਂਟਡ ਬਲੈਕ ਰੈੱਡ ਐਂਡ ਗ੍ਰੀਨ ਔਨ ਪੇਅਰਸ ਆਫ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਫੇਸਿਸ,
कि वो जो ऑपोजिट फेसिस है जिमें सू पता है कि टोटल छे फेसिस है क्यूब के, सो दो फेस जोड़े आ ब्लैक कलर न पेंट किए हुए आ, दो जोड़े आ रैड कलर न पेंट किए हुए आ, दो फेसिस जोड़े है वह ग्रीन कलर के नाल पेंट किए हुए आ। सो वट वी हैव टू कैलकुलेट इज हाउ मैनी समॉल क्यूब्स विल बी देयर। हूँ सानू पता है कि टोटल नंबर ऑफ समॉल क्यूब यूनिट क्यूब किन्ने बनेंगे, सो दैट इज एन द पावर 3, सो विच इज़ इक्वल टू 64 जोड़े आ साडे कोल यूनिट क्यूब जोड़े आ वड्डे क्यूब दे विच्चों निकल जाएंगे, ठीक है ना। सो सैकेंड क्वेश्चन उन्होंने की पूछा है, हाउ मैनी समॉल क्यूब्स विल हैव ओनली टू फेसिस पेंटड, कि सानू ए वाला एक क्यूब दिता होया है उहदे विच्चों आपां उन्हां नूं समॉल क्यूब्स बना रहे हैं जिन्हां दी साइड की है 1 सेंटीमीटर है, ठीक है ना। सो इदां दे किन्ने क्यूब होणगे जिन्हां दे दो फेस पेंटड हैगे आ। हुण दो फेस पेंटड दा जिहड़ा मैं तुहानूं फार्मूला दस्या आ, सो दैट इज़ इक्वल टू नंबर ऑफ एजिस 12 गुणा एन माइनस 2। एन की वैल्यू किन्नी है, एन साढ़े को 4 आ गया, बिगर क्यूब लेंथ ओवर समॉलर क्यूब लेंथ दैट इज़ इक्वल टू 4, सो 4 माइनस 2 दिस इज़ इक्वल टू 2 इंटू 12, सो टोटल साढ़े को किन्ने क्यूब बन रहे हैं, दैट इज़ 24 क्यूब जोड़े आदा के हो गए जिन्हों के दो फेस जोड़े आेंट किए हो। सो फॉर एग्जाम्पल ये जो तुम्हें फार्मूला नहीं पता तो तुम इदा के जो क्यूब काउंट कर लग पो, सो दिस इज़ क्वाइट टाइम कंज्यूमिंग। सो फॉर एग्जाम्पल ए वाले दो क्यूब है, इन्हों भी दो फेस पेंट है, सो दिस इज़ रैड पेंटड दिस इज़ ब्लैक पेंटड, सो ए भी दो क्यूब है, सो दिस इज़ आलसो, सो दीज आर, सो एक साइड के उत्ते साढ़े को 4 जड़े आ, 2 2 4 2 6 2 8, ठीक है ना। सो ये जड़े आ इधर भी शेयर हो रहे हैं, ठीक है ना। सो काउंट करन दे विच थोड़ा जिहा सानू वो एग्जैक्ट फिगर का नहीं पता चलता, बट जे सानू फार्मूला पता है वी कैन ईजली कैलकुलेट, ठीक है ना। सो सिमिलरली जे सानू की पूछा है, हाउ मैनी क्यूब्स विच इज़ हैविंग ओनली 1 फेस पेंटड, सो उस केस दे विच जिहड़ा साडे कोल फार्मूला है 12 इंटू एन माइनस 2 दा स्केयर। सो इदां दे किहड़े क्यूब होणगे जिन्हां दा एक फेस पेंट है, सो फॉर एग्जाम्पल ए वाला जिहड़े सेंटर वाले क्यूब होणगे इन्हां दा एक फेस जिहड़ा आ उह पेंट कीता होया है, ओनली दिस इज़ रैड कलर। सो इसे तरह ही 4 इधर आ, एक फेस दे उत्ते 4 आ, ठीक है ना। सो इहदा मतलब जे 6 फेस भी हुंदे आ 6 × 4 24 आंसर आना चाहिए साडा, ठीक है ना। सो एन की वैल्यू साढ़े को 4 है, 4 माइनस 2, सो इत 6 आना, 12 इतने दिस इज 6, सो फार्मूले दे विच 6 है। सो 6 इंटू 4 माइनस 2 का स्क्वेयर, सो दैट इज़ इक्वल टू 2 का स्क्वेयर, सो दैट इज़ इक्वल टू 24। सो उस क्यूब दे विच 24 इदां दे जिहड़े यूनिट क्यूब हैगे आ जिन्हां दे एक जिहड़ा फेस हैगा आ वह एक रंग दे नाल ही पेंट किया होया है, ठीक है। सो हाउ मैनी समॉल क्यूब विच इज़ हैविंग नो फेस पेंटड, सो नो फेस पेंटड का जिहड़ा फार्मूला है वह मैं तुहानूं दस्या है, दैट इज़ एन माइनस 2 का क्यूब, सो एन इज 4 माइनस 2 का क्यूब, सो दैट इज़ इक्वल टू 8 क्यूब। हुण वह 8 क्यूब किधर होणगे, वह जिहड़े आ अंदरले पासे जिहड़े आ जिहड़े किसी भी बाहरली बाउंडरी दे विच सानूं नज़र नहीं आ रहे, सो इदां दे 8 क्यूब जिहड़े हैगे आ जिहड़ा जिन्हां नूं कोई भी पेंट नहीं किया होया। सो सिमिलरली हाउ मैनी समॉल क्यूब विच इज़ हैविंग एटलीस्ट 1 फेस पेंटड, सो 1 फेस एटलीस्ट 1 फेस पेंटड दे विच मतलब वह वाले सारे क्यूब आपां कंसिडर करने आ जिन्हां दा एक फेस पेंट किया होया आ वह किन्ने आ 24 आ, सो जिन्हां दे दो फेस पेंट किए हुए आ दैट इज़ आलसो 24, एंड नंबर ऑफ क्यूब विच इज़ हैविंग 3 फेस पेंटड दैट इज़ 8। सो टोटल किन्ने क्यूब हैगे आ जिन्हां दा घट्टो घट एक सरफेस जिहड़ा पेंट किया होया आ, दैट इज़ वो हैगे आ 56, ठीक है। हाउ मैनी समॉल क्यूब विच इज़ हैविंग एटलीस्ट 2 फेस पेंटड, सो उस केस दे विच आपां किहड़े कंसिडर करांगे जिन्हां दे दो फेस पेंट हैगे आ ते जिन्हां दे 3 फेस पेंट हैगे आ, सो किहड़े हैगे आ 24 प्लस 8 दैट इज़ इक्वल टू 32 क्यूब जिहड़े आ वो इदां दे होणगे जिन्हां दे एटलीस्ट जिहड़े आ दो फेस पेंट किए हुए आ। हुण आपां
गल करते हैं क्यूबाइड का जो कोई क्वेश्चन आ जाता है। सो जिस तरह मैं तुम्हें पहले की है पहले ही दसिया है कि सानू सब तो पहले आइडेंटिफाई करना है कि वो पिक्चर जी दिती हुई है रैदर इट इज़ ए क्यूब और इट इज़ ए क्यूबॉइड, ठीक है ना। हुण इस पिक्चर दे विच सानू लंबाई 4 सेंटीमीटर दिती हुई है, विड्थ जी 3 सेंटीमीटर दिती हुई है, तो जी हाइट है दैट इज़ 3 सेंटीमीटर दिती हुई है। सो कहने का मतलब की है कि जी लेंथ ब्रैड्थ तो विड्थ आ उन्हां दी जिहड़ियां वैल्यूज आ वो इक्वल नहीं है। सो इहदा मतलब की है दिस इज़ द एग्जाम्पल ऑफ क्यूबॉइड, ठीक है। हुण क्यूबॉइड दे विच की है कि सानू दो फेस जिहड़े हैगे आ दो जिहड़ियां फेसिस हैगे आ क्यूबॉइड दे वो जैलो कलर दे नाल पेंट किए आ, दो फेस जिहड़े आ वो रैड कलर दे नाल पेंट किए आ, तो दो जिहड़े आ वो ग्रीन कलर दे नाल पेंट किए हुए आ। सो उहनां नूं आपां की कीता नो क्यूब क्यूबॉइड इज़ कट इंटू समॉल क्यूब ऑफ यूनिट लेंथ, 1 सेंटीमीटर दे विच जे आपां उहनां नूं कट कर दिए तो जिहड़े आ टोटल किन्ने क्यूब जिहड़े आ वो निकलणगे। सो फॉर एग्जाम्पल वो टोटल क्यूब की जिहड़ी लेंथ आ वो आपां तिन्हां नूं मल्टीप्लाई कर देना, सो टोटल किन्ने जिहड़े आ क्यूब निकलणगे 4 × 3 × 3 4 × 3 = 12 × 12 = 36। सो टोटल 36 जिहड़े आ यूनिट क्यूब जिहड़े आ इस क्यूबॉइड दे विच्चों निकलणगे। हुण नैक्सट क्वेश्चन की पुछया है हाउ मैनी समॉल क्यूब्स विल हैव ओनली टू फेस कलर्ड, कि इदां दे जिहड़े किन्ने जिहड़े छोटे क्यूब हैगे आ जिन्हां दे उत्ते दो फेस जिहड़े आ कलर किए हुए आ। सो उहदे लई मैं तुहानूं फार्मूला दस्सिया आ कि दो फेसिस दे लई जिहड़ा आपां फार्मूला यूज़ करना है दैट इज़ क्यूब दे विच आपां यूज़ करदे सी 12n-2। सो क्यूबॉइड दे विच जिहड़ा आपां फार्मूला यूज़ करांगे उहनूं 3 हिस्सों दे विच हुण आपां तोड़ता 4n1-2 4n2-2 +4n3-2। हुण इहदे विच सब तों पहले सानूं n1 n2 ते n3 दी जिहड़ी वैल्यू आ वो कैलकुलेट करनी पएगी। हुण n1 दी जिहड़ी वैल्यू आ वो किहदे बराबर आ जे मैं एक लेंथ नूं कंसीडर करां 4, ब्रेक आपां किहदे विच कीता छोटे एक दे विच, सो बिगर क्यूब लेंथ डिवाइडेड बाय समॉलर क्यूब लेंथ। सो n जिहड़ी n दी वैल्यू आ गई दैट इज़ इक्वल टू 4, n2 दी जिहड़ी वैल्यू आ गई 3/1 दैट इज़ इक्वल टू 3, n3 दी जिहड़ी वैल्यू आ गई दैट इज़ आलसो 3/1 दैट इज़ इक्वल टू 3। सो n1 n2 ते n3 दी जिहड़ी वैल्यू जे सानू पता लग गई उत्तों जिहड़ियां बाद आपां कैलकुलेशन आ वो ईजली कर सकते हैं। सो इहदे विच जे मैं वैल्यू पुट कराँ सो n1 4-2 प्लस n2 3-2 प्लस 4 मल्टीप्लाई बाय n3-2। सो ये किहदे बराबर आ गया 4 × 2 प्लस 4 × 1 प्लस 4 × 1। सो टोटल किन्ने जिहड़े स्मॉल यूनिट क्यूब बनणगे 4 × 2 = 8 प्लस 4 = 12 प्लस 4 = 16। सो साडा राइट आंसर की होएगा दैट इज़ इक्वल टू 16। इदां दे जिहड़े क्यूब होणगे जिन्हां दे दो जिहड़े सरफेस आ जां दो फेसिस जिहड़े आ वो पेंट किए होणगे। सो सिमिलरली जे क्वेश्चन आ जाए हाउ मैनी समॉल क्यूब्स विच इज़ हैविंग 3 फेस कलर्ड, सो 3 जिहड़े फेस कलर्ड दा जिहड़ा मैं तुहानूं फार्मूला दस्सिया आ 3 फेस किहड़े कलर होणगे जिहड़े कॉर्नर वाले क्यूब्स हैगे। सो फॉर एग्जाम्पल इधर रैड आ, इधर जे मैं कलर चेंज कराँ दिस इज़ जैलो दिस इज़ ग्रीन। सो ये कॉर्नर जिहड़े वाले क्यूब आ वो जिहड़े आ 3 फेस तो जिहड़े कलर किए होणगे। हुण क्यूब जां क्यूबॉइड दे विच किन्ने कॉर्नरस हुंदे आ वो किन्ने हुंदे आ जे 1, 2 ਇਹ ਵੀ 3 ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ 4 ਇੱਧਰ ਆ ਅਤੇ 4 ਹੀ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ। ਸੋ ਟੋਟਲ ਕੋਰਨਰ ਕਿਊਬਸ ਕਿੰਨੇ ਆ ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 8। ਸੋ ਇਹਦੀ ਆਂਸਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 8 ਹੋਏਗਾ। ਸੋ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਿਊਬਸ ਵਿਦ 3 ਫੇਸ ਪੇਂਟਡ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 8। ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਇਜ਼ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਸਮਾਲ ਕਿਊਬਸ ਵਿਲ ਹੈਵ ਨੋ ਫੇਸ ਕਲਰਡ, ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿਊਬ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਫੇਸ ਆ ਉਹ ਕਲਰਡ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਉਹਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਊਬ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਹੈ n-2³ ਅਤੇ ਕਿਊਬਾਇਡ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਹੋਏਗਾ n1-2 ਪਲੱਸ n2-2 ਸੋ ਇੱਥੇ n2 ਆਏਗਾ ਪਲੱਸ n3-2
टू। सो एन वन की वैल्यू साढ़े को किन्नी है, चार। एन वन माइनस टू प्लस एन टू माइनस टू प्लस एन थ्री माइनस टू। सो एन थ्री एन वन तो एन टू की जी वैल्यू आप कैलकुलेट कर ली है। सो किन्ने आएंगे, दो प्लस एक प्लस एक, सो दैट टोटल इज फोर। सो इदा के किन्ने क्यूब होणगे जिन्हां दा कोई भी जिहड़ा फेस आ वह आप पेंट किसी भी कलर नाल नहीं किया होया। सो हाउ मैनी समॉल क्यूब्स विल हैव ओनली वन फेस कलर्ड। सो उहदे लई जिहड़ा फार्मूला आप जिहड़ा क्यूब दे विच यूज़ करते हैं वह मैं तुहानूं दस्सिया आ, सिक्स एन माइनस टू का स्केयर यूज़ करते हैं, ठीक है ना। सो ये आप यूज़ करा जिमें टू एन वन माइनस टू मल्टीप्लाई बाय एन टू माइनस टू प्लस टू एन टू माइनस टू मल्टीप्लाई बाय एन थ्री माइनस टू प्लस टू एन थ्री माइनस टू मल्टीप्लाई बाय एन वन माइनस टू। सो इनू जो आप सॉल्व करिए, दो एन वन किन्ना है, चार माइनस दो दैट इज़ इक्वल टू टू, दो तीन माइनस दो दैट इज़ इक्वल टू वन, प्लस टू इंटू वन प्लस टू एन थ्री की वैल्यू किन्नी है, तीन माइनस दो एक आ गया, एन वन इज़ फोर माइनस टू दैट इज़ इक्वल टू टू आ गया। सो दो दूनी चार, ये चार हो गए, प्लस दो दूनी चार। सो टोटल किन्ने जिहड़े क्यूब हो गए, चार प्लस दो छे प्लस चार दस। सो राइट आंसर इज़ टेन। सो इस तरह तुसी जिहड़ा है कोई भी फार्मूला पुट करके कोई भी जिहड़ा क्वेश्चन आ वो कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ आवर टूडेज असाइनमेंट इज जिहड़ी तुसी ये सॉल्व करके जिहड़ा इन्हां दे रिजल्ट हैगे आ वो तुसी कमेंट बॉक्स दे विच पोस्ट कर सकते हैं। इन्हां दे जिहड़े बाकी एग्जैक्ट आंसर जिहड़े आ वो मैं अगली लैक्चर दे विच डिस्कस करांगा, जां इन्हां दे जिहड़े मैं आंसर आ वो कल कमेंट बॉक्स दे विच पोस्ट कर दांगा। नाउ द क्वेश्चन इज, ए क्यूब इज कलर्ड रेड ऑन ऑल द फेसिस, इट इज़ कट इन टू 64 स्मॉलर क्यूब्स ऑफ इक्वल साइज, एंड क्वेश्चन इज हाउ मैनी क्यूब्स विल हैव नो फेस कलर्ड, हाउ मैनी, सो दिस इज फेस, हाउ मैनी क्यूब्स आर देयर विच इज ओनली वन फेस कलर्ड, हाउ मैनी क्यूब विच इज हैविंग टू रेड ऑपोजिट फेसिस, हाउ मैनी क्यूब्स हैविंग थ्री फेस कलर्ड, ठीक है ना। सो ऑलमोस्ट सेम क्वेश्चन जिहड़ा आपां डिस्कस किया उदा का ही है, वेरी ईजी क्वेश्चन। सो पिछली असाइनमेंट के आप गल कर रहे थे डाइस के नाल रिलेटड प्रॉब्लम्स की, एंड मैं तुहानू कुछ जिहड़े आ क्वेश्चन दिते सी उहदे विच, ये वाली असाइनमेंट के जिहड़े आ मैं सोल्यूशन थोड़े डिस्कस करने चाहना तुहाडे नाल। हुण उन्होंने की पुछया होया है, थ्री डिफरेंट पोजिशनस ऑफ डाइस आर गिवन, वी हैव टू सॉल्व दीज थ्री क्वेश्चन, विच फिगर विल बी ऑपोजिट टू डॉट। हुण सानू फिगर दिती हुई है, मैं तुहानू दस्सिया कि छे फेस हुंदे आ डाइस दे जां क्यूब दे, सो फेस तुहानू जिहड़े आ आइडेंटिफाई करने पैणगे। हुण फॉर एग्जाम्पल इहदे विच एक डॉट है, एक क्रॉस है, एक प्लस है, एक ट्रैंगल नज़र आ रही है, ठीक है ना। सो एक स्केयर नज़र आ रहा है, और पंजवा जिहड़ा आ होर पंज हो गए, छेवां सानू जिहड़ा आ वह नज़र नहीं आ रहा, ठीक है ना, वह क्वेश्चन मार्क है। हुण मैं तुहानू की कहा सी कि सानू पहले देखना पएगा कि वैदर इट इज़ ए किदां दा क्यूब हैगा आ, ठीक है ना, जनरल डाइस हैगा आ जां जिहड़ा आ ये स्पेसीफाइड डाइस हैगा है। सो इस केस दे विच जे ते स्टार ये जिहड़ा है, सो देखना पएगा कि सानू किन्ने फेस जिहड़े आ उहनां दे कॉमन हैगे आ। हुण इस केस दे विच इधर प्लस हैगा, इधर भी प्लस हैगा, सो इधर डॉट है, इधर भी डॉट हैगा। सो इहदा मतलब इत्थे साडा रूल नंबर वन लगेगा कि जे दो फेस कॉमन हैगे आ, प्लस ते स्टा डॉट ते स्टा डॉट ते प्लस इधर भी नज़र आ रहा, डॉट ते प्लस इधर भी नज़र आ रहा है, सो इहदा मतलब की आ कि स्टार इज़ ऑपोजिट टू ट्रैंगल। सो स्टार जिहड़ा आ वो ट्रैंगल दे ऑपोजिट होएगा, सो ये साडा रूल कहिंदा है। दूसरा हुण आपां इदां दा क्यूब होर लभीए कि जिहदी आपां उहनू कंपेयर कर सकते हैं। हुण फॉर एग्जाम्पल इधर डॉट है, इधर स्टार है, सो जे हुण मैं ऐ पहले ते तीसरे क्यूब नू कंपेयर करा, सो डॉट इधर भी है, डॉट इधर भी है, स्टार इधर भी है, स्टार इधर भी है,
यदा तीसरा सरफेस है प्लस का, यदा तीसरा सरफेस हैगा स्केयर का। यदा मतलब की है कि जो प्लस साइन आ वाला फेस आ दैट इज ओपोजिट टू स्केयर वाले फेस के। हुण साडे कोल रह केड़ा गया, डॉट भी हो गया, स्टार भी हो गया, रह डॉट गया। डॉट वाला सानू पुछया होया। हुण छेवां तुसी देखो ऑप्शन केड़ी केड़ी दित्ती हुई है। सो प्लस भी नहीं हो सकता क्योंकि प्लस किहदे ओपोजिट आ स्केयर दे। स्टार भी नहीं हो सकता क्योंकि स्टार किहदे ओपोजिट आ, ट्रैंगल दे आ, ट्रैंगल भी नहीं हो सकती। सो आंसर की होएगा, दैट इज़ ऑप्शन डी 5, क्योंकि सानू छेवां फेस नहीं पता। यदा मतलब साढ़े कोल जिहड़ा क्यूब का छेवां फेस वो की है, दैट इज़ विद द फिगर 5। नैक्सट क्वेश्चन इज़ विच फिगर विल बी ओपोजिट ऑफ प्लस। सो प्लस के ओपोजिट आप कैलकुलेट कर ही लिया है की है, प्लस के ओपोजिट है स्केयर। सो दैट इज़ आवर सी ऑप्शन। एंड नैक्सट इज़ विच फिगर इज़ ओपोजिट ऑफ स्केयर। सो ओपोजिट स्केयर के ओपोजिट कि है, दैट इज़ प्लस। सो यदा आंसर की है, दैट इज़ ऑप्शन डी। सो आई होप कि अज का जोड़ा लैक्चर आ तू समझ आ गया होएगा। सो ये थोड़िया जी टीडीएस क्वेश्चन भी आ जाते हैं जोड़े क्यूब या क्यूबॉइड की जी मैं अच्छी गल की है। सो ये मैं एक दूसरा लैक्चर होर लैके आवागा जिद मोर दैन 3 फेस वाले जोड़े क्वेश्चन आ जे वो पेंट वाले लभने हो तो आप कि कर सकते हैं। ठीक है ना। सो टिल दैन गुड बाय, सी यू इन द नैक्सट लैक्चर।